ये लो। बर्फ आ गई। मेरे कहने पे याद आया कि बर्फ भी करना है। और साथ ही हिचकी लग गई। उसको बर्फ करने के बाद हिचकी लग जाती है हर दफा। वो हजम होता है ना, हाँ। कहते हैं हिचकी से। मिशा, माँ बिल्ली। हाँ, यहाँ है कैमरा, देखो कैमरे की तरफ। फ्लैश करोगी ना तो उससे हाँ, देखती है। नहीं वो वीडियो बन रही है ना, उसमें देख रही है। उसको पता है कुछ हो रहा है यहाँ पे, साथ में परेशान हो रही है कि हिचकी क्यों लग रही है। ओए पारी, ओए ओए, हाँ, ठंडे हो रहे हैं। हाँ ठंडे हो रहे हैं, बाहर से ठंडी हवा आ रही है, खिड़की बंद करो। नहीं, इसको मैं प्रिपेयर करती हूँ।